الحمد لله نحمده ونسلم على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الامين المتين المعين المبين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بعد التوفيق جو متوالو شمعی رسالت کے پروانہ عورت و خواجہ رضا کے شہدائیو انتہائی ادب و احترام کے ساتھ سب سے پہلے ہم آپ مل جل کر کے ساری کائنات کے مرکز عقیدت مصطفیٰ جان رحمت شمعی بزم ہدایت آفتاب رسالت ماہتاب نبوت کونین کی زینت غلب سارے امت فخر موجودات خلاصائے کائنات کملیوار مصطفیٰ مکی مدنی سرکار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بکستنہ میں بلند آواز سے درود شریف پڑھیں اللہ صلی اللہ سیدنا و شفینا و مولانا محمد و آل محمد و آل وسلم صلی اللہ علیہ صلات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم عزیزان ملت اسلامیہ پچھلا جمعہ جو گزرا میں نماز کی کچھ جھلکیاں اور وضو کے حوالے سے آپ تمام حضرات کے سامنے گفتگو کی تھی انشاءاللہ آج بھی اسی سلسلہ وار کو آگے بڑھاتے ہوئے نماز کے متعلق انشاءاللہ آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا ایک بار اور درود شریف پڑھ لیجیے اللہ صلی اللہ سیدنا و شفیعنا و مولانا محمد و آل محمد بارک وسلم صلی اللہ علیہ صلاۃ و سلام علیک یا حبیب یا سید یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ و الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ایمان والوں صبر اور نماز سے مدد طلب کرو سبحان اللہ اے ایمان والو صبر اور نماز سے مدد طلب کرو یعنی اگر مصیبتوں کا سامنا ہو پریشانیوں کا ہجوم ہو تکلیفوں کا پہاڑ اگر تمہارے سر پہ اگر ٹوٹ پڑا ہو تو کسی سے مدد مانگنے کی ضرورت نہیں ہے نماز بہت مدد مل جایا کرے گی کیونکہ یہ میں نہیں کہہ رہا قرآن کی آیت کھلا دلیل ہے ہمارے اور آپ کے لیے تمام مسلمانوں کے لیے کہ مصیبتوں کا پہاڑ اگر آپ کے سر پر کیوں نہ ٹوٹ پڑا ہو پریشانیوں کے عالم میں کیوں نہ مبتلا ہو اور غموں کے پہاڑ کیوں نہ تمہارے پاس آ چکا ہو کسی سے کیوں مدد مانگ رہے ہو نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ نماز تمہاری مدد کر کے بھی نظر آئے گی یہ میں نہیں کہہ رہا قرآن کہہ رہا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ اے ایمان والوں صبر اور نماز سے مدد طلب کرو سبحان اللہ تو عزیزان ملت اسلامیہ تو پتا کیا چلا نماز سے مدد ملتی ہے سبحان اللہ نماز سے مدد ملتی ہے میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم آپ ارشاد فرماتے ہیں اگر تمہیں ایک مرتبہ ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کچھ غم آیا کچھ آپ کو اندر سے تکلیف ہوئی اللہ اکبر میرے آقا نے ارشاد فرمایا بلال اذان کہو میں نماز پڑھوں گا دل کو تسلی دوں گا سبحان اللہ میرے آقا نے ارشاد فرمایا تو تمام نبیوں کا سردار ہو جو باعث تخلیق ہو اللہ نے جن کی محبت میں ساری کائنات کو سجا رکھا ہو اس محبوب کو اگر کوئی ٹینشن ہوتی ہے کوئی فکر لاحق ہوتی ہے کوئی پریشانی آتی ہے کوئی غم کا کوئی ایسا واقعہ پیش آتا ہے تو میرے آقا کیا اختیار کرتے ہیں نماز پڑھنا شروع کر دیتے ہیں اے مسلمانوں جب اس نبی کو نماز مدد پہنچا رہی ہے جب اس نبی کو نماز فائدہ پہنچا رہی ہے جب اس نبی کو نماز سکون پہنچا رہی ہے جب اس نبی کو نماز تسلی بخش رہی ہے تو ہم تو سراپا گنہگار ہیں خطاؤں کا پتلا ہے اگر ہماری زندگی میں پریشانیوں کا ہجوم بن کر کے آتا ہے تو کیوں نہ ہم نبی کی سنت کو اختیار کر لے وضو بنا لے رب کی دوگانہ نماز ادا کرنے کے لیے کھڑے ہو جائے انشاءاللہ پریشانیاں بھی دور ہو جائے گی اللہ کی طرف سے مدد مل تو بھی نظر آئے گی نماز وہ اہم عبادت ہے نماز وہ فضیلت رکھتی ہے نماز وہ ایسا ٹاپک ہے ایسا موضوع ہے اللہ اکبر جانا نہ جانے کتنی تقریریں ہو چکی ہیں نہ جانے کتنے بیانات اس نماز کے متعلق ہو چکی ہے مگر ہم تس سے بس نہیں ہوتے میرے آقا
आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस समान कर के इंशाअल्लाह नमाज के मुताबिक आगे पढ़ रहा हूं। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, मन तरक सलाता मुतअम्मदन फकद कफर, जो जानबूझकर एक वक्त की नमाज को तर्क कर देता है, छोड़ देता है जानबूझकर, वो ये जानता है कि मुझ पर नमाज फर्ज हो चुकी है, उसके होश हवास जाहिर नहीं है, वो बालिग भी है, अल्लाह वो तमाम फालिग बाल है, वो नमाज पढ़ सकते हैं, उसके बावजूद नमाज नहीं पढ़ता। मेरे आका फरमाते हैं, जान बुझ कर नमाज तक की करने वाला कुफ्र के हद तक पहुंच जाता है, जान बुझ कर नमाज छोड़ने वाला कुफ्र की हद तक पहुंच जाता है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, हजरत उमर फारूक का कौल है, हजरत उमर फारूक खलीफा है, दो अल्लाह के रसूल का दूसरा खलीफा, आप इरशाद फरमाते हैं, आपका भी यही अकीदा है कि जान बुझ कर नमाज को छोड़ देता है गोया वो काफिर हो जाता है, जो जान बुझ के नमाज छोड़ देता है गोया वो काफिर हो जाता है। साहबा को किसी ने पूछा, आप कैसे पहचानते थे कि आपके हयात तैयबा में कौन मुसलमान है कौन काफिर है? तब ही बताया कि आप तमाम यह सब बर्दाश्त जरूर कर ले, क्योंकि बेनमाज ये हुए तो नमाज नहीं पढ़ता, अगर उसको कह दिया जाए नमाज पढ़ लो तो उसको और बस नसीहत के बजाय और जाने बवाल बन जाता है, दुश्मन बन जाता। तो खैर, अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, साहबा से पूछा गया, आप कैसे पहचानते थे कि कौन मुसलमान है कौन काफिर है, वो से सुना। तो साहबा फरमाते हैं, हम नमाज से पहचान लिया करते थे, जो नमाज पढ़ते थे हम समझ जाते थे ये मुसलमान है, तभी तो नमाज पढ़ रहे हैं, और जो नमाज नहीं पढ़ते थे हम समझ जाते ये मुसलमान नहीं है तो नमाज नहीं पढ़ रहे हैं। तो पता चला कुफ्र और इस्लाम में फर्क पैदा करती है नमाज, क्या सुभान अल्लाह। कुफ्र और इस्लाम में, काफिरों में, मुशरिकों में और मुसलमानों के दरमियान अगर किसी चीज़ का इम्तियाज कोई करती है तो वो नमाज करती है, क्योंकि जाहिर सी बात है काफिर नमाज नहीं पढ़ते और मुसलमान नमाज पढ़ते हैं, क्या सुभान अल्लाह। साजिदान मिल्लत इस्लाम में अब मैं कोई है मुझ पर ये इल्ज़ाम ना लगाए कि मैं बेनमाजी को काफिर कह रहा हूँ, माशाल्लाह मैं आप तमाम हज़रात से माजरत चाहता हूँ, मैंने हदीस मेरे मुस्तफ़ा की हदीस पेश की है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, क्योंकि नमाज छोड़ने वालों से मेरे आका नाराज़गी का इख्तियार इस तरह इस अंदाज में इशार फरमाते हैं, आका फरमाते हैं अगर नमाज गलत हो जाए, बेनमाजियों गौर से सुनना, नमाज बड़ी आसानी से छोड़ देते हो। आका ने इरशाद फरमाया, जब नमाज का वक्त आ जाए तो मैं सहाबा को हुक्म दूं कि वो आजान कहे, कल सुभान अल्लाह। मैं सहाबा को हुक्म दूं, किसी शख्स को हुक्म दूं कि वो आजान कहे, और एक शख्स को हुक्म दूं कि वो मुसलमानों की इमामत करे, कल सुभान अल्लाह। एक शख्स को कहूँ आजान दे, एक शख्स को कहूँ मुसलमानों की इमामत करे, और फिर मैं उन लोगों के घरों तक जाऊँ जो नमाज नहीं पढ़ते, अगर घरों में बेनमाज मिले तो उनके घरों में आग लगा दूँ। ये मेरे आका की हदीस है भाई, आका इतनी नाराजगी शिद्दत से फरमा रहे हैं कि अगर मुझे पता चल जाए कि फला शख्स नमाज पढ़ने नहीं आया, जमात में नहीं आया, मैं उनके घरों में जाऊँ और अपने हाथों से आग लगा दूँ। ऐ मुसलमानों, जो साहिब नमाज है, जो साहिब मेराज है, मेरे आका मेराज से जो नमाज लाने वाले हैं, आप नाराजगी का इस तरह इजहार फरमाते हैं कि मैं उन बेनमाजियों के घरों में आग लगा दूं जो जमात में नमाज पढ़ने नहीं आते। अरे मुसलमानों, आज बाज़ाहिर हमारे और आपके दरमियान आका मौजूद नहीं है, मगर कौन आज भी मेरे आका का जिंदा है? अगर आप नमाज नहीं पढ़ते तो मेरे आका की रूह जरूर चाहती होगी कि उस उम्मती के घर में आग लगा दो। अगर आप चाहते हैं मेरे आका को राजी करना, मेरे आका को हकीम करना, आप नहीं चाहते तो आओ ना मुसलमानों का मुआशरा बेहतर तैयार करे, कहते सुभान अल्लाह। एक बेहतर मुआशरा तैयार करे, आप घरों से जब इस ठंडी का माहौल देखिए, मुसलमानों जब ठंड आती है तो नमाजी कम हो जाते हैं, जब ठंड आती है तो नमाजी कम हो जाते, पता क्या चलता है इससे, माजरत के साथ, इससे ये पता चलता है कि वो जो नमाज पढ़ता था ना, नमाज पढ़ता था वो गर्मी में, तो लोगों को दिखाने के लिए पढ़ रहा था, रब को राजी करने के लिए वो नहीं पढ़ रहा था, लोगों को दिखाने के लिए कि मैं नमाजी पढ़ूँ, लोग मुझे नमाजी कहे, लोग मुझे नेक जाने, लोग मुझे सलाम करे, लोग मुझे परहेजगार समझे, इसलिए वो नमाज पढ़ रहा था। अगर रब की रजा के लिए वो नमाज पढ़ता, चाहे आसमान से बर्फ गिर रही हो, चाहे ठंड कितनी क्यों ना हो, जो सच्चा नमाजी होता है, चाहे जितना ठंडा पानी से वजू करना क्यों ना हो, वो जरूर वजू करके नमाज पढ़ता हुआ नजर आता है, वो जरूर नमाज पढ़ता। ये बहाने कब तक चलेगा? नमाज ठंडे पानी की वजह से छोड़ने की चीज नहीं है। नमाज तो मेरे आका फरमाते हैं यहाँ तक कि अगर कोई बीमार है ना, बीमार अगर कोई बीमारी में मुब्तला हो जाए तो भी नमाज उन पर माफ नहीं। हम तो अल्हम्दुलिल्लाह तंदुरुस्त है, सेहतमंद है, शरीर में जिस्म में
ताकत मौजूद है, सब कुछ कर सकते हैं, उसके बावजूद भी नरम नरम तख्तों में सोकर नमाज कसा करते हैं। और ना इमाम हुसैन की जिंदगी देखो, कह दो ना यार सुभान अल्लाह, और माहौल बनाओ, कह दो जोर सुभान अल्लाह। इमाम हुसैन पर के सहाबा की जिंदगी उठा करके देख लो, एक तरफ जंग चल रही है, तलवारें चल रही है, तलवारों की झनकार में जब नमाज का वक्त आ जाता है तो आधे सहाबा कहते हैं आधी आधी जमाते कर लो, आधे लोग नमाज में शरीक हो जाओ, आधे लोग जंग करने लग जाओ, सुभान अल्लाह। तो हालत जंग का नक्शा ये था कि तमाम सहाबा, उन तमाम सहाबाओं में आधा सहाबा जो आधे थे जमात में, आधे लोग तलवार चलाते थे, काफिरों से मुशरिकों से इस्लाम की जंग लड़ते थे, और आधे मुसलमान मुसल्ला बिछा करके नमाज की तैयारी किया करते थे मुसलमान। ये है मुसलमानों की पहचान, कुल्लो शयिन आलमुन आलमुल इस्लाम अस्सलात, हर चीज की पहचान होती है, मुसलमानों की पहचान नमाज है, कहते सुभान अल्लाह। हर चीज की अलामत है, हर चीज की निशानी है, जैसा कि सूरज की निशानी क्या है, धूप देना, कहते सुभान अल्लाह। सूरज की निशानी क्या है, धूप देना, यानी जब धूप निकलती है तो पता क्या चलता है, सूरज जरूर निकला है। और चांद की पहचान क्या है, उजाला, चांदनी देना, कहते ना सुभान अल्लाह। इस्लामिया पानी की पहचान है प्यास बुझाना, खाना की पहचान है भूख मिटाना, और फूल की पहचान है खुशबू देना, जहाँ फूल हो वहाँ खुशबू जरूर होती है, सुभान अल्लाह। अरे मुसलमानों, तेरी पहचान नमाज है, तो नमाज क्यों नहीं पढ़ता, तो पता चला तो अपनी पहचान भुला बैठा है। आका फरमाते हैं जो इलत कुर्रत आइनी फी सलाम, जो उम्मती मेरी नमाज पढ़ती है वो मेरी आंखों में ठंडक पहुंचाती है, सुभान अल्लाह। जो उम्मती नमाज पढ़ती है वो मेरी आंखों में ठंडक पहुंचाती है, जोर से कह देना सुभान अल्लाह। और जो नमाज नहीं पढ़ते, देखिए हर चीज का दो रुख हुआ करता है, सिक्के का दो रुख हुआ करता है, सिक्का इधर से ले लो इधर से लो, दो ही रुख हुआ करता है। तो इसी तरीके से मेरे आका फरमाते हैं हर चीज का दो रुख है, जो नमाज पढ़ते हैं वो मुसलमान, जो नमाज नहीं पढ़ते आप अंदाजा लगा लो कौन है। तो मुसलमानों की पहचान है नमाज, आका के हदीस है कुल्लो शयिन आलमुन आलमुल इस्लाम अस्सलात, हर चीज़ की पहचान नमाज, हर चीज़ की कोई ना कोई अलामत होती है, और मुसलमान की अलामत यह है कि वो नमाज ही बन जाए, सुभान अल्लाह। तो अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्सा का इजहार फरमाया कि मैं उन घरों में जाकर आग लगा दूँ, आग गालिबन मिश्कात शरीफ की हदीस है, किताब का नाम ध्यान से नहीं आ रहा मगर यह हदीस है, आका फरमाते उन घरों में जाकर के मैं आग लगा दूँ जो नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में नहीं आते। इस्लामिया, अब जो नमाज लाने वाला महबूबी आपसे नाराज हो जाए तो आप कहते हैं हमारे शिके रसूल है, हमारे शिके रसूल है, नबी की मोहब्बत में जान कुर्बान कर देंगे। अरे जान की बात तो अलग है, तुम तो अपनी जान को तकलीफ देना भी गवारा नहीं करते, तुम्हें ठंड लगती है नमाज छोड़ देते हो, कामों काज में मशगूल हो नमाज छोड़ देते हो, जान कहाँ दोगे। और कर्बला में हुसैन ने जान दे करके मुस्तफा की नमाज पढ़ के दिखाया है, सुभान अल्लाह। हुसैन की गर्दन में तलवार रखी गई थी, तलवार अल्लाह को हुसैन ने पूछा ये वक्त कौन सा है, जालिम ने कहा नमाज का वक्त है, इमाम हुसैन ने कहा जरा सी मोहलत दे दे कि मैं दो रकात रब की बंदगी कर लूं, सुभान अल्लाह। तो अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, इमाम हुसैन सजदे, इमाम हुसैन को सजदे की हालत में आपकी गर्दन को आपके सर को जिस्म से अलग किया, कसम अल्लाह की जमाने ने देखा हुसैन ने सारा कुंबा लुटाया, अपनी सारी दौलत लुटा दी, अपना सारा सरमाया लुटाया, मगर मुस्तफा की सुन्नत, मुस्तफा का लाया हुआ नमाज, इमाम हुसैन ने हालत सजदे में यानी आप मौत के वक्त भी आपने नमाज को कजा नहीं किया, सुभान अल्लाह। तो मुसलमानों अगर आप हुसैन के गुलाम हो, आका के शहदाई हो, गौसे ख्वाजा के रजा के चाहने वाले हो, तो इन सब बड़ी बड़ी हस्तियों ने नमाज नहीं छोड़ी तो आप गुलाम होकर के नमाज छोड़ रहे हो, लिहाजा आपका कनेक्शन टूटा हुआ है, सिलसिला आपका छूटा है। अगर आप सिलसिले में जुड़ कर रहना चाहते हो, गौसपा क्या फरमाते आपको मैं बताऊँ, जोर से कह दो ना सुभान अल्लाह। वक्त नहीं होता तफसील से बयान करने का, देखिए वाकयात नमाज के बहुत हैं, अभी तो मैं आपको झंझोड़ रहा हूँ, मुसलमानों नमाज क्यों नहीं पढ़ती, आका की उम्मत होकर के हम नमाज नहीं पढ़ते, आका को हम तकलीफ पहुंचा रहे हैं, और साधन के आप शहदाए ओस पाक के सब मुरीद है, सब कहते हैं हम ओस पाक के मुरीद हैं, ओस पाक के नाम पर बहुत जल्द से जुलूस हुए। अजान मिल्लत इस्लामी उसी ओस, मेरे ओस का फरमान ये है कि अगर कोई बेनमाजी किसी के घर में इंतकाल हो जाए, उस बेनमाजी को मुसलमान के कब्रिस्तान में दफन भी ना करो, उस बेनमाजी को मुसलमान के कब्रिस्तान में दफन भी ना करो। और से पूछा गया सरकार इतनी शिद्दत
इतना सख्त लहजा क्यों? तो आप फरमाते इसलिए कि जब आप मुसलमान के कब्रिस्तान में बेनमाजियों को दफन करोगे तो उस बेनमाजी पर अल्लाह का अजाब नाजिल होगा, उस बेनमाज पर अल्लाह का अजाब नाजिल होगा, अल्लाह का अजाब नाजिल होगा, उसकी वजह से दूसरे कब्र वालों को भी तकलीफ होगी, इसलिए बेनमाजियों को मुसलमान के कब्रिस्तान में दफन भी ना करो। अजीजान मिल्लत इस्लाम में तो खास बात कामिला है, आपका सिलसिला नसब कहां तक साबित करोगे आप? गौस पाक का ये फरमान है जो नमाज नहीं पढ़ता अगर वो मर जाए तो मुसलमान के कब्रिस्तान में दफन भी ना करो, यानी इतनी नफरत किया करते थे गौस आजम बेनमाजियों से, इतनी नफरत करते थे। आप एक वक्त की नमाज नहीं पढ़ते और कहते हैं गौस आजम का दामन हमारे हाथों में हरगिज नहीं है। गौस आजम का सच्चा मुरीद तो वही है, चाहे मुसीबत कितनी भी क्यों ना आए, चाहे भूख और तंगदस्ती क्यों ना आए, फिर वो इंसान नमाज पढ़ता हुआ नजर आता है। सुभान अल्लाह। एक बार दुरूद शरीफ पढ़िए, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व मौलाना मुहम्मद व आला आले मुहम्मद अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सलाम अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। अजीजान मिल्लत इस्लाम, या मेरे नबी ने तो आपको तोहफा ला कर दिया है नमाज, ये तोहफा ही तो है हमें, जो अल्लाह के नबी ने जो तोहफा दिया है, गिफ्ट दिया है, ये जिंदा गिफ्ट है मेरे मुस्तफा का, कह दो ना सुभान अल्लाह। अजीजान मिल्लत इस्लाम, तोहफा ही तो है, मेराज की रात अल्लाह के कुर्ब में जाकर आसमानी दुनिया से मेरे आका हमारे लिए नमाज लेकर आए, सुभान अल्लाह। तोहफा नबी ने आपको ला कर दिया, उसकी पामाली आप कर रहे हो, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब के कुर्ब में जाकर के जब 50 वक्त की नमाज ला रहे थे हजरत मूसा से मुलाकात हो, शॉर्ट में बताओ 45 नमाजें कब हो गई, 9 बार गए 9 5 45 45 नमाजें कम करा करके जब मेरे आका ला रहे थे, हजरत मूसा ने अर्ज किया सरकार एक बार और जाओ ना नमाजें कम करा करके लाओ, कह दो सुभान अल्लाह, एक बार और जाओ और अब की बार कहा मैं नमाजें कम करा करके लाओ, तो मेरे आका ने क्या इरशाद फरमाया, मेरे आका ने फरमाया ओ प्यारे मूसा अब मुझे हया आती है रब की बार कहा मैं जाने से कि मैं मेरी उम्मत की 5 वक्त की नमाज भी नहीं पढ़ पाएगी, मुझे हया आती है। अजीजान मिल्लत इस्लाम, यानी इतना आसान कर दिया मेरे मुस्तफा ने आप अपनी उम्मतों के लिए कि 50 वक्त ना नमाज कम करा करके 5 वक्त में लाकर आप कर दिया है, सुभान अल्लाह। तो ये 5 वक्त की नमाज पाबंदी से पढ़ो, मेरे आका फरमाते पर अगर इस शान से अगर तुम इस दुनिया से जाओगे, अगर मेरी आंखों की ठंडक नमाज को तुम पढ़ते रहोगे, इंशाअल्लाह मैं तुम्हारी शिफात करके तुम्हें जन्नत में लेके जाऊंगा, सुभान अल्लाह। अजीजान मिल्लत इस्लाम, अब आइए नमाज की तासीर देखिए, नमाज पढ़ने से कितनी बरकत होती है और नमाज ना पढ़ने वालों का अंजाम क्या होता है, इस वाक्य से मुलाहजा करें। अल्लाह हजरत ईसा अलैहि सलाम तशरीफ अल्लाह एक वादी से गुजरते हैं, एक वादी की तरफ से आप निकलते हैं, अल्लाह आपने क्या देखा, एक बस्ती है शादो शादा और लहलहा की फसलें और शामो सफा पानी बहता हुआ एक नहर, आपने जब देखा आप ताज्जुब करने लगे, इतनी खुशहाली है इस बस्ती में, इतने लोग खुशखबर नजर आ रहे हैं, अल्लाह अगर हरियाली है शफो शफा पानी बह रहा है, सबके चेहरे में मुस्कुराहट है, सब मुस्कुराते हुए नजर आते हैं, यानी उस बस्ती में अल्लाह ने इतनी रहमत नाजिल फरमा दी थी, हजरत ईसा अलैहि सलाम तस्लीम ताज्जुब कर रहे थे कि अल्लाह की रहमत सावत हाथों की तरह बस्ती में बरस रही है। अल्लाह पर जब आप उस बस्ती के क्रॉस कर जाते हैं, पार कर जाते हैं, अल्लाह पर एक सदिया बाद या कुछ लम्हों बाद जो भी हो, अल्लाह पर जब आप वापस आते हैं तो आप क्या देखते हैं, अल्लाह का अजाब उस बस्ती पर आ चुका था, अल्लाह का अजाब उस बस्ती पर आ चुका था, तमाम लहला की फसलें खत्म हो चुकी थी, पानी जो शफा बह रहा था वो खुश्क हो चुका था, तमाम फसलें बर्बाद हो चुकी थी, लोगों के चेहरे से नूर खत्म हो चुका था, तंग दस्ती आ चुकी थी, अल्लाह की रहमत का नुज़ूल बंद हो चुका था। अल्लाह पर ताज्जुब हुआ हजरत ईसा को, मौला कुछ लम्हों पहले या कुछ महीनों पहले या परसों पहले जब इस रास्ते से मैं गुजर रहा था, लोगों के चेहरे में मुस्कान था, लोगों के चेहरे में मुस्कुराहट थी, मुस्कुराते हुए नजर आ रहे थे, तेरी रहमत छनाछन इस बस्ती पर बरस रही थी, मौला कुछ लम्हे बाद या कुछ सदियां बाद या बरसों बाद महीनों बाद जब मैं पलट के आ रहा हूँ, मौला तेरा अजाब मुझ पर आ चुका है, अजाब आने का सबब क्या है, रीजन क्या है, वजह क्या है, मशियत का नदीम आवाज देता है, नबी इरशाद फरमाता है ओ प्यारे ईसा जब तक इस बस्ती वाले नमाज पढ़ रहे थे, जब तक ये मुझे सजदे कर रहे थे, जब तक ये नमाजी थे, मेरी रहमत छमाझम बरस रही थी, सुभान अल्लाह, जब तक ये नमाजी थे नमाज पढ़ रहे थे, मेरी बंदगी कर रहे थे, मुझे याद कर रहे थे, मेरी रहमत छमाझम बरस रही थी, जब ये लोग ज्यादा ही खुशहाली में आ गए तो मुझे
भुला गया, ऐशो इशरत में आ गए, मुझे भुला गया, नमाज छोड़ दिए, मैंने अपना अजाब इन पर मुसल्लत कर दिया है, मैंने अजाब इन पर मुसल्लत कर दिया है, तंगदस्ती मुसल्लत कर दिया है, मेरी नाराजगी का ये शिकार हो चुके हैं। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लाम, या तो कोई ईसा की उम्मत थी, हम तो महबूब की उम्मत है, क्या सुभान अल्लाह, क्या इस दौर में नमाज नहीं है? आप अपनी बस्ती का अंदाजा लगाए, इतने हजारों लोग आज ही देखे जुमा में कितने लोग आए, मस्जिद भरी हुई है, क्या जिन पर जुमे की नमाज फर्ज है ईमान से बताना क्या उस पर फजर की नमाज फर्ज नहीं है? आप ईमान से बताओ, जिस पर जुमे की नमाज फर्ज है उस पर फजर की भी नमाज फर्ज है, जिस पर जुमे की नमाज फर्ज है उस पर जहर की भी नमाज फर्ज है, असर और मगरिब और इशा ये पांच वक्त की नमाज उतनी ही फर्ज है जितनी फर्ज जुमे की नमाज है। पाकिस्तान मिल्लत इस्लामिया, वो तो ईसा अलैहिस्सलाम तस्लीम की कौम थी, उस पर अजाब आ चुकी थी, हम भी तो बेनमाज, यहाँ पर अजाब क्यों नहीं आता? अजाब इसलिए नहीं आता मेरे भाई कि हम आका की उम्मत है, कहते सुभान अल्लाह, अजाब इसलिए नहीं आता, अच्छा हमें भी छोड़ा नहीं जाएगा। बेनमाजियों को तो सजा होकर ही रहेगी, बेनमाजियों को सजा मिलकर ही रहेगी। अगर आप चाहते हैं नबी को खुश करें तो नमाज पहले पढ़ो, मेरे आका खुश होते हुए नजर आएंगे, सुभान अल्लाह। वो दुरूद शरीफ पढ़िए, अल्लाहु अस्सलाम अलैका सय्यदना मुहम्मद वआला आलि मुहम्मद बारिक वसल्लम वआलि सल्लल्लाहु अस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तो ये बेनमाजियों का अंजाम हजरत ईसा की कौम में था, अब आओ हजरत नूह अलैहि सलाम तस्लीम की कौम, आप अपना हिसाब कर ले, हजरत नूह अलैहि सलाम तस्लीम कौम को ही कौम की हिदायत के लिए अब अच्छी अच्छी बातें बता दी, कौम को खौफ खुदा बतला दी और राह रास्त में आने की आपने बहुत कोशिश की, जब कौम हट धर्म से काम लिया, जब कौम ने आपकी बात नहीं मानी ठुकरा दिया, अल्लाह और अल्लाह ने इरशाद फरमाया, ओ प्यारे नूह अलैहिस्सलाम, अब मैं अपना अजाब तेरी कौम पर मुसल्लत करने वाला हूँ, लिहाजा जो तेरा कलमा पढ़ने वाला है, जो तेरा चाहने वाला है, जो तेरा शैतानी है, जो मुझे चाहता है तुझे चाहता है, लिहाजा एक कश्ती बना और उस कश्ती में तमाम चाहने वालों को सवार कर ले, कहते सुभान अल्लाह। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लाम, मैं शॉर्ट में आपका मान नजर वाक्य समाप्त कर ले, अल मुख्तसर हजरत नूह अलैहिस्सलाम तस्लीम ने उस कश्ती को बनाया, बना करके तमाम अपने चाहने वालों को उस पर सवार भी कर लिया। आपके दौर में आपके हयात तैयबा में एक ज़ईफ़ा थी जो अल्लाह की प्यारी बंदी थी और आपका चाहने वाली थी, कहते सुभान अल्लाह। अल्लाह को उस ज़ईफ़ा ने कहा, हुज़ूर और मेरे नबी, मैं आपका कलमा पढ़ती हूँ, लिहाजा जब अल्लाह का अजाब आ जाए, जब अल्लाह का अजाब इस कौम पर आ जाए तो हुज़ूर मुझे भी कश्ती पर सवार कर लेना, कहते सुभान अल्लाह। तो हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वादा किया, माई जब अल्लाह का अजाब आएगा, जब तूफान आएगा, जब आंधी आएगी, अल्लाह की बर्बादी, अल्लाह का कहर और कसम इन तमाम कौम वालों पर नाजिल होगी, तो लिहाजा मैं तुम्हें भी याद कर लूंगा, कश्ती पर सवार कर लूंगा। अल्लाह और अब वक्त आ चुका, जमीन पानी पर नहीं है, आसमान पानी बरसा रहा है, चारों तरफ पानी ही पानी है, सारी जमीन अल्लाह की पानी से भरी हुई है, तमाम जिधर की हजरत नूह अलैहिस्सलाम को तस्लीम की निगाह उठती है, पानी ही पानी नजर आ रही है, अल्लाह अगर तमाम चाहने वाले कश्ती पर सवार है। अब अल्लाह ने हजरत ईसा हजरत नूह अलैहिस्सलाम तस्लीम को यह बुला दिया था कि ज़ईफ़ा को बुला कर कश्ती पर सवार कर लिया जाए, अल्लाह ने बुलाया हजरत नूह अलैहिस्सलाम तस्लीम को, आंधी आई, तबाहियां मचाई, तबाही मचा करके चली गई। अचानक हजरत नूह अलैहिस्सलाम तस्लीम को उस बुढ़िया का ख्याल आ गया, उस बुढ़िया का ध्यान आ गया, ख्याल आ गया, चुनांचे आप बड़े टेंशन फिक्र के आलम में कि मैं वादा किया था कि उस बुढ़िया को सवार कर लूंगा, अब तो आंधिया भी आई, तबाहियां मचा करके चली भी गई, ना जाने वो ज़ईफ़ा किस हाल में होगी, कहाँ होगी, जिंदा भी है कि मर गई है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, अपने कुछ चाहने वालों को साथ लेकर के जब उस बुढ़िया के पास जाते हैं तो आप दूर से एक कुटिया नजर आते हैं और वो बुढ़िया नमाज पढ़ती भी नजर आती है, अल्लाह ने आपने अल्लाह का अल्लाह के हम्द सना बयान की और अल्लाह का शुक्र अदा किया, मौला तूने इस बुढ़िया को बचा लिया। जब आप बुढ़िया के पास तशरीफ ले जाते हैं, सलाम करते हैं, अस्सलाम वालेकुम, जवाब आता है वालेकुम अस्सलाम, आपने इरशाद फरमाया, माई सारी दुनिया में तबाहियाँ आ चुकी हैं, आप नमाज पढ़ रहे हो, तो वो बुढ़िया अर्ज करते हो, अल्लाह के नबी मुझे क्या पता कि अल्लाह का अजाब भी आया है, आंधी आई, तूफान आया है, सारी दुनिया जलथल हो गई है, मैं तो नमाज पढ़ रही थी। हजरत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए अर्ज करते हैं, मौला मेरी उम्मत के एक ज़ईफ़ा को तूने नमाज के बदले में नमाज की वजह से बचा लिया है। अय मुसलमानों, जब नूह अलैहिस्सलाम की कौम के एक अदना सा ज़ईफ़ा
नमाज की तो बदौलत बच सकती है, तो हम तो आका की उम्मत है। अगर हम नमाज पढ़ेंगे, मेरा विचदान कहता है, मेरा ईमान कहता है, समंदर के झाग के बराबर आपके गुनाह क्यों ना हो, आओ सजदा करो रब की बारगाह में, इंशाल्लाह तुम्हारी पेशानियां भी चमकेगी, तुम्हारी जिंदगी भी चमकेगी और तुम्हारी आखिरत भी चमकती हुई नजर आएगी। मुसलमानों नमाज पढ़ो, नमाज मेरे आका की आंखों की ठंडक नमाज है। आशिक आशिक चिल्लाने से कोई आशिक नहीं बन जाता, मुरीद मुरीद चिल्लाने से कोई किसी पीर का मुरीद नहीं बन जाता, बल्कि उनके लक्ष्य कदम पर चलना पड़ता है, उनके फरामीन के मुताबिक जिंदगी गुजारना पड़ता है। अगर आप सच्चा आशिक रसूल है तो उसी मुस्तफा का तो फरमान है, जो सदा जो नमाज पढ़ते हो मेरी आंखों को ठंडक पहुंचाती है। उसी और आजम का फरमान है कि जो बेनमाज है उसको मुसलमान के कब्रिस्तान में दफन ना किया जाए। और गरीब नवाज का भी एक कौल है कि जब ऊँट रात की तन्हाई में ऊँट कहता है मौला तेरा शुक्र है मुझे ऊँट बनाया गधा नहीं बनाया, और गधा रात की तन्हाई में अर्ज़ करता है मौला तेरा शुक्र है तुझे मुझे गधा बनाया कुत्ता नहीं बनाया, और कुत्ता अर्ज़ करता रब की बारगाह में मौला तेरा शुक्र है तुमने मुझे कुत्ता बनाया सुअर नहीं बनाया, और सुअर रब की बारगाह में रात की तन्हाई में अर्ज़ करता है मौला तेरा लाख लाख शुक्र है तूने मुझे सुअर तो बनाया मगर इंसान बना करके बेनमाजी को नहीं बनाया, मौला तेरा शुक्र है तूने मुझे सुअर तो बनाया मगर इंसान पैदा करके बेनमाजी तो नहीं बनाया, यानी तमाम जानवरों के कौल के मुताबिक बेनमाजी सुअर लेकिन सुअर से भी बदतर है, बेनमाजी कुत्तों से भी बदतर है, बेनमाजी ऊंटनी से भी बदतर है, बेनमाजी गधे से भी बदतर है। अगर आप चाहते हैं कुत्ते से ऊंट से सुअर से इन तमाम जानवरों से अफजल बने तो नमाज पढ़नी होगी, क्योंकि नमाज आप पर फर्ज है, नमाज हर हाल में फर्ज है। मेरे आका फरमाते हैं अगर कोई पानी में डूब रहा हो उसकी सांस चल रही हो नमाज का वक्त आ जाए जब भी उस पर नमाज माफ नहीं है। अगर कोई पानी में डूब रहा हो अभी वो सांसें ले सकता है सांसें, अगर नमाज का वक्त मिसाल के तौर पर असर का वक्त आ गया और वो कोई बचाने वाला नहीं है पानी में डूब रहा है जब तक उनकी सांसें चल रही है सांसें, मेरे आका फरमाते हैं अगर नमाज का वक्त आ गया तो अगर उन्हें बेगैर नियत बांधे उनकी मौत हो गई कल कयामत के दिन असर की नमाज है वो वाली नमाज जो उस टाइम गुजर रही थी उस नमाज के बारे में कल कयामत के दिन पूछा जाएगा बंदे तुम्हारे पास नियत बांधने का वक्त था तुमने नियत क्यों नहीं बांधी, तुम्हारे पास इतना टाइम था नियत करने का तुमने नियत क्यों नहीं बांधी। तो ऐ मुसलमानों एक डूबता हुआ इंसान सांसें ले रहा है बस इतना सब टाइम है कि वो नियत बांधे, अगर उस वक्त वो नियत ना बांधे नमाज शुरू ना करे तो कल कयामत के दिन उस नमाज की कोशिश होगी आप तो गरम गरम नरम नरम गद्दों में सो करके नमाज कज़ा करते हो, बताओ कि इन नमाजों के बारे में सवाल नहीं होगा, सवाल होके रहेगा सजा मिल के रहेगी। लिहाजा आओ मौत से पहले मौत की तैयारी करो, आखिरत की तैयारी करो, वाकयात रह गए नमाज के हवाले से इंशाल्लाह अगला जुमा में पेश करूँगा। बस मेरी गुजारिश ये है कि यह मस्जिद आपने बनाई है और ये नमाज